हेलो गाइस, वेलकम टू स्टडी विद द चैनल। भाई आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए, ठीक है। लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे तो मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं भी वीडियोस बना पाऊँगा, ठीक है। और बहुत सारी वीडियोस बनेंगी। अभी तो ये सिर्फ मैं आपको ट्रिक्स बता रहा हूँ। मैं आपको क्वेश्चन करके दिखाऊँगा, फिर क्वेश्चन करने के बाद आपको और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, मतलब जैसे पेपर सॉल्व करके दिखा दूँगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करके दिखा दूँगा, ठीक है। तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। क्लियर है? चलिए, तो पहला क्वेश्चन करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या मतलब ट्रिक समझ लेते हैं। ज्योमेट्री से आ रही है हमारी पहली ट्रिक। भाई देखो, मान लो ये डी है। क्या है? डी। इसके ऊपर एक सर्किल बना लो, ठीक है। इसकी रेडियस ले लो आर। अब बताने की ऐसी कोई ज़रूरत तो है नहीं कि ये सेमी सर्किल है, दिख ही रहा है। ये दोनों क्या है? सेमी सर्किल। तो ज़रा आर बराबर क्या होगा? D/6। सॉरी, आर बराबर क्या होगा? D/6। याद रखना, ठीक है। इधर फिगर आए तो ऐसे करना है। चलो नेक्स्ट देखो क्या है भाई। ये वाला फिगर बनाते हैं अपन। भाई देखो, इसमें याद रखना है, ये जो है ना, ये क्वाड्रेंट है। क्वाड्रेंट समझते हो ना? सर्किल का जो 1/4 होता है, जैसे सर्किल है, सर्किल का 1/4 क्या होता है? क्वाड्रेंट। तो ये जो बाहर बना है बड़ा सा, ये क्या है? क्वाड्रेंट। और इसके अंदर ये देखो, ये क्या बना है? ये क्या है? सेमी सर्किल, ठीक है। ये आर है, ये आर है। आर क्या है? क्वाड्रेंट की रेडियस है। आर क्या है? क्वाड्रेंट की रेडियस। तो ये सेमी सर्किल के लिए क्या हो गया? डायमीटर। तो अगर मान लो इसकी रेडियस एक्स है, रेडियस क्या है? एक्स। तो एक्स बराबर होता है R/4। भाई याद रखना, ठीक है। प्रूफ भी करके देख सकते हो, ठीक है। पाइथागोरस से प्रूफ हो जाएगा। तो एक्स बराबर क्या होगा? R/4। याद रखना, ठीक है। लेकिन याद रखना, ये क्वाड्रेंट है, क्वाड्रेंट के अंदर है ये चीज़, ठीक है। नेक्स्ट देखो, अब नेक्स्ट क्या है भाई। देखो, ये फिगर जो है ना, इतना बार एसएससी रिपीट करता है। एसएससी और कैट का तो ये फेवरेट है कि भाई हमें रिपीट ही करना है ये, ठीक है। तो देखो कैसे करते हैं ये लोग, क्या करते हैं रिपीट में। सबसे पहले एक क्वाड्रेंट के हमने अंदर बना लिया सर्किल, ठीक है। तो क्वाड्रेंट की रेडियस मान लो आर, सॉरी सर्किल की रेडियस मान लो क्या है? आर, ठीक है। तो अब बाहर वाले का मान लो क्या कह सकते हैं? कैपिटल आर, ठीक है। तो जो आर होता है ना, स्मॉल आर, वो क्या होता है? कैपिटल आर अपॉन √2+1। भाई प्रूफ करके देख लेना, ठीक है। पाइथागोरस है और सिंपल कुछ नहीं, ठीक है। देखिए, आप प्रूफ करेंगे आपका लॉजिकली क्लियर होगा। तो शॉर्ट ट्रिक्स हैं सारी। सब्सक्राइबर बढ़ेंगे तो मैं प्रूफ करके दिखा दूंगा सारी, ठीक है। वैसे नहीं भी तो करके दिखा दूंगा, ऐसी कोई चिंता वाली बात नहीं है। लेकिन अभी आप फॉर्मूला याद रखिए। तो स्मॉल आर क्या होता है? कैपिटल आर अपॉन √2+1, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखिए, ये भी बहुत बार मतलब आ ही जाता है एग्ज़ाम में। भाई अगर हमने एक ट्रायंगल है, उसके अंदर हमने एक रेक्टेंगल बनाया, ठीक है, स्क्वायर बनाया। क्या बनाया? स्क्वायर। तो इस स्क्वायर का जो एरिया होगा, मतलब साइड क्या होगी इस स्क्वायर की? साइड होगी तुम्हारी ABC अपॉन A² + B² + AB। भाई ये क्वेश्चन ना प्योर रट्टा है। एक चीज़ आप समझ लो, आपको कुछ नहीं करना है, ये फॉर्मूला लगाना है, ठीक है। इसका प्रूफ बहुत लंबा होगा, ठीक है। इस मतलब क्वेश्चन ये होता है मैक्सिमम एरिया निकालो स्क्वायर का, ठीक है। तो उसमें ज़्यादा दिमाग मत लगाओ। अगर तुम्हें मैक्सिमम एरिया निकालना है स्क्वायर का, तो साइड का फॉर्मूला होता है ABC अपॉन A² + B² + AB। डायरेक्ट लगा देना, आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो क्या है। चलो देख लो, अच्छा क्वेश्चन है ये भी। ज्योमेट्री से है, ट्राइंगल ABC है। तो देखो, मान लो इसके अंदर क्या होगा? सरकम सेंटर होगा और इन सेंटर होगा। एक सरकम सेंटर होगा और क्या होगा? इन सेंटर। तो इन दोनों के बीच की डिस्टेंस D है, ठीक है। तो तुमको पता ही है सरकम सेंटर पे क्या बनता है?
मैं एक अच्छा सा फिगर बना के दिखाता हूँ तुम लोग को, तब ज़्यादा क्लियर होगा भाई। ये जो हमारी ट्रिक है ये है ABC। तो एक तुम्हें पता है अंदर सर्किल बनता है, एक तुमको पता है बाहर सर्किल, एक तुमको पता है एक अंदर सर्किल बनता है और एक बाहर। तो अंदर वाला स्मॉल r हो गया, बाहर वाला क्या हो गया कैपिटल R। दोनों का सेंटर तो सेम नहीं होगा, तो देखो क्या होगा, इधर का इसका सेंटर ले लेते हैं यहाँ पर। तो इन दोनों के बीच की डिस्टेंस क्या होगी, तो ये जो D ये हो गया I और ये हो गया C। सरकम सेंटर बाहर होता है, इन सेंटर अंदर होता है भैया, याद रखना। तो इन दोनों के बीच की डिस्टेंस क्या होगी R -2R। ठीक है, नोट कर लेना कॉपी में, ये सारी की सारी ट्रिक्स ज़रूरी हैं। ठीक है, तो सरकम सेंटर और इन सेंटर के बीच की डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, ये कंपाउंड इंटरेस्ट नहीं, सरकम सेंटर और इन सेंटर के बीच की डिस्टेंस का फॉर्मूला D = R × R - 2R। ठीक है, देखो ये जो ट्रिक है ना, ये तो मैंने ऐसी बता दी, हार्डली एग्जाम में आती है, हार्डली SSC में तो मेरे हिसाब से तो नहीं आएगी, लेकिन आजकल SSC का थोड़ा लेवल बढ़ रहा है तो बता देता हूँ। ठीक है, पिछले बार थोड़ा लेवल बढ़ गया था SSC Tier 2 का, तो इसलिए मैं थोड़ा बता देता हूँ। ठीक है, तो समझ लो। देखो फंसोगे तुम लोग ज्योमेट्री में, इतना मैं बता रहा हूँ। ठीक है, बाकी सबने अरिथमेटिक अच्छे से लगा रखी होती है, बस स्पीड का चक्कर आ जाता है। लेकिन ज्योमेट्री में क्या बात फंसती है कि भाई कॉन्सेप्ट ही नहीं क्लियर हो रहा है, तो हम अप्लाई नहीं कर पाते हैं। तो ठीक है, ज़रा ट्रिक से समझा करो तो क्लियर हो जाएगा। तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना, और इसको अपने दोस्तों को बताओ, सबको बताओ। ठीक है, ओके।